अगर एक किसान बचपन से अमरूद खाता आया है, तो इस साल वह केले के पेड़ लगाता है और उन्हें बहुत सारा पानी देता है। फिर वह उन पेड़ों से केले तोड़कर बाजार में बेचने जाता है। किसान के सारे केले बिक जाते हैं और वह बहुत सारा पैसा कमाता है। लेकिन उसी समय एक लड़की केले के पेड़ों पर नजर रखती है और पूरे बगीचे में आग लगा देती है। जब किसान जलते हुए पेड़ देखता है, तो वह रो पड़ता है। उसने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।